तो हेलो गाइस, स्वागत है आपका एक और न्यू वीडियो में। तो जैसा कि मैंने जो है आपको पिछले वीडियो में बताया था कि SP125 का एक जो प्रॉब्लम है, यहाँ से जो है फ्रंट टायर के बीच में से कहीं से जो है एक इरिटेटिंग साउंड आता है। जब भी हमारी बाइक गड्ढे वगैरह में जाती है तब एक जो है साउंड आता है। जब मैंने शोरूम वालों से जो है पूछा, उन्होंने कहा कि ये CBS का साउंड है, यानी कि कॉम्बी ब्रेकिंग सिस्टम, उस वजह से ये साउंड आता है और उसका जो है परमानेंट कोई भी सॉल्यूशन नहीं है। तो उसका जो एक शोरूम वालों की तरफ से ही, यानी कि शोरूम में एक जो बंदा काम करता है वहाँ पे, उसकी तरफ से ही एक जो है मुझे छोटा सा सॉल्यूशन मिला था, जिसके बारे में मैंने जो है आपको, तो यार जैसा कि मैंने आपको बताया था कि शोरूम में काम करने वाले एक बंदे ने एक छोटा सा सॉल्यूशन, यानी कि यहाँ पर जो एक रबर लगा कर दिया था। और उनका कहना था कि इस वजह से वो जो साउंड आता है जब भी हमारी बाइक गड्ढे वगैरह में जाती है, वो एक दड़म करके ऐसा कुछ साउंड आता है जो कि काफ़ी इरिटेटिंग है और काफ़ी गंदा लगता है। इतनी अच्छी बाइक के साथ अगर एक ऐसा जो है इरिटेटिंग साउंड मिले, एक ऐसा प्रॉब्लम मिले, तो थोड़ा सा जो है बुरा लगता है ऑनर को, जब भी बाइक के साथ जो है ऐसा सीन होता है। तो उसके लिए जो एक सॉल्यूशन उन्होंने दिया था और मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि ये कितना वर्किंग है, यानी कि ये वर्क करता है या नहीं, इसका जो एक्सपीरियंस है वो कैसा रहता है, ये जो है आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। तो इस वीडियो में मैं आपके साथ वही सब जो है शेयर करने वाला हूँ, सारी आपको जो है इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ कि ये जो है कितना वर्किंग है। तो यार ये जो सॉल्यूशन है CBS की वजह से, एक जो काफ़ी ख़राब साउंड, एक काफ़ी जो है गलत प्रॉब्लम हमें इस बाइक के साथ, इतनी अच्छी बाइक होंडा SP125 के साथ मिलता है। तो उस प्रॉब्लम का ये जो सॉल्यूशन मिला है वो जो है कितना वर्किंग है, वो बहुत ज़्यादा तो वर्किंग नहीं है। जैसा कि मेरा एक्सपीरियंस है, मैंने जो है अब बाइक को यूज़ करते करते जब से ये सॉल्यूशन ट्राई किया, 4-5 दिन तो हो ही गए, मैंने जो है उसको काफ़ी ज़्यादा नोटिस किया जब भी बाइक गड्ढे वगैरह में जाती है। जैसे कि मैंने जो है ख़राब रास्तों पर भी बाइक से राइड किया और तब मुझे जो है काफ़ी कुछ नोटिस हुआ और कितना ये सॉल्यूशन वर्किंग है इसके बारे में क्लियरली सब कुछ पता चल गया। तो जैसा कि मैं अगर अपना एक्सपीरियंस क्लियरली आपके साथ शेयर करूं, तो ये जो है इसकी वजह से काफ़ी हद तक प्रॉब्लम जो है कम हो गया है। लगभग जो है 70-80% तक तो जो है प्रॉब्लम क्लियर हो चुका है। हमें जो है वो साउंड सुनने को नहीं मिलता, लेकिन अभी भी जो है मुझे थोड़ा बहुत तो साउंड जो है मिल ही रहा है, थोड़ा बहुत तो प्रॉब्लम है ही। तो यार आप समझ ही सकते हैं कि ये जो सॉल्यूशन मिला है पूरी तरह से वर्किंग तो नहीं है, लेकिन थोड़ा बहुत तो वर्किंग है। इसकी वजह से जो है काफ़ी हद तक साउंड जो है कम हो चुका है और यार जो ये प्रॉब्लम है ना, वो बहुत हद तक जो है सॉल्व हो चुका है। तो यार अगर आपके पास भी SP125 का जो है ड्रम मॉडल है, तो आप भी जो है उसमें एक बार ये सॉल्यूशन ट्राई कर सकते हैं। आपका कैसा एक्सपीरियंस रहता है, अगर आप ट्राई करते हैं तो आप कमेंट में ज़रूर बताना। एक रबर यहाँ पर जो है शोरूम वाले, यानी कि शोरूम में काम करने वाले एक बंदे ने लगा दिया था। उनका कहना था कि जो है इस वजह से आपका प्रॉब्लम जो है नहीं मिलेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, कुछ हद तक प्रॉब्लम जो है कम हो चुका है, पूरी तरह से ठीक नहीं हुआ। तो आप इसे ट्राई भी कर सकते हैं, प्रॉब्लम जो है कम हो जाएगा। पूरी तरह से सॉल्व तो अभी तक नहीं हुआ, अगर होता है तो वो भी जो है मैं आपके साथ शेयर कर दूंगा, उसकी इन्फॉर्मेशन आपको जो है वीडियो बनाकर आपके साथ शेयर ज़रूर करूंगा। तो यार ये जो प्रॉब्लम है और इसका सॉल्यूशन क्या है, कितना वर्किंग है, इसके बारे में तो जो है आपको सब कुछ पता चल ही गया। लेकिन इसके अलावा एक कन्फ्यूजन और है कि ये जो साउंड आता है वो कुछ लोगों को लगता है कि सस्पेंशन से आता है, इधर से आता है, उधर से आता है, ये भी एक कन्फ्यूजन है। लेकिन जब शोरूम वालों का कहना है यार कि CBS की वजह से आता है, तो उनका कहना है जो है एक्चुअल में राइट भी होगा। उनका जो कहना है वो तो सही होगा, क्योंकि वो बिना वजह तो जो है कुछ कहेंगे नहीं, और अगर वो गलत इन्फॉर्मेशन शेयर करेंगे तो आपको भी पता है। तो पर्सनली मैंने भी जो है इसको काफ़ी ज़्यादा नोटिस किया और मुझे भी लगता है कि ये प्रॉब्लम CBS की वजह से यही से आती है। और जब से ये सॉल्यूशन ट्राई किया है, थोड़ा बहुत तो जो है वो साउंड कम हो ही चुका है, जैसे कि मैंने आपको बता दिया है कि कितना ये सॉल्यूशन वर्किंग है। तो इस वीडियो में मैंने जो आपको इन्फॉर्मेशन दी है, वो अगर आपको अच्छी लगती है, हेल्पफुल लगती है, तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पे अगर आप नए हैं तो चैनल को जो है सब्सक्राइब आप ज़रूर से कर देना, बाइक से रिलेटेड ऐसे काफ़ी सारे वीडियोस देखने के लिए। और अगर आपके साथ भी जो है ऐसा प्रॉब्लम है, तो आपका कैसा एक्सपीरियंस है, आपने इसके लिए क्या सॉल्यूशन ट्राई किया है और वो कितना वर्किंग है, वगैरह वगैरह, जो भी इससे रिलेटेड आपका एक्सपीरियंस है वो आप कमेंट में ज़रूर शेयर कर देना। तो जल्दी मिलेंगे किसी और वीडियो में। वीडियो को यहाँ तक ध्यान से देखने के लिए थैंक यू सो मच।